हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है होप तो करता हूँ सभी लोग ठीक होंगे मैं भी एकदम बढ़िया हूँ तो गाइस मेरे पास दो मुर्गियाँ कूड़े को बैठी थी तो मैंने सोचा आप, आपको दिखा दू एक ये मुर्गी है ये मेरी चीनी देसी मुर्गी है ये भी अभी आज इसके अठारह दिन हो गए कूड़े को बैठी हुई है जो अंदर बैठाई है मैंने दूसरी मुर्गी उसके भी अठारह दिन हो गए ये दोनों एक ही दिन कूड़े हुई थी मैंने दोनों के नीचे एक ही दिन अंडे रखे थे तो बस ये परसों तक दिन के बच्चे निकल आएँगे भगवान करे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे निकले तो आप ये मेरी मेड घास करना सर तो की मुर्गी भी देख सकते है ये अभी अंडा देने के लिए अंदर आई हुई है ये वहाँ पे उसमें बैठ के अंडा दे देगी मेड करिए अभी ये को अभी थोड़ी थोड़ी डैम में ये भी कोड़क हो जाएगी अभी इसने ग्रीस पूरी की थी तो अभी अंडे देना स्टार्ट ही किया है तो राइस आती है अपनी मुर्गी की तरफ तो देख सकते हैं कि आपकी मुर्गी की क्वालिटी बहुत अच्छी है प्योर ऐसी मुर्गी है इसके नीचे अठारह अंडे बहुत अंडे का वे कर लेती है इसको मैं दाना पानी देखिए रखता और सुबह शाम पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए घूमने के लिए भी छोड़ देता हूँ ठीक है तो गाइस ये थी मेरी पहली मुर्गी अभी मैं आपको अपने बच्चे दिखाता हूँ जो अभी अभी मेरी मुर्गी ने निकाले थे गाइस आप ये देख सकती है कि ये दो मुर्गा मुर्गी है देसी मुर्गा मुर्गी जो जिस मुर्गी के बच्चे है वो फिर से बैठ के अंदर जो कि मैं अभी आपको दिखाऊँगा वो भी अंदर कूड़े की बैठी है तो अभी मैं आपको दूसरे बच्चों की रिपोर्ट दिखाता हूँ कि जो मेरी मुर्गी के साथ छह बच्चे थे वो कैसे हैं ये गाइस मेरी मुर्गी के साथ वो छः बच्चे जो मैंने सेल के लिए डाले थे तो और जो भाई मांग रहे थे मतलब कि बच्चे आ, मुर्गी के साथ बच्चे मांग रहे थे तो वो थोड़ा दूर से थे तो इतनी दूर अगर मतलब कि मैं वो इनको ट्रांसपोर्ट भी करता तो रास्ते में बच्चे मर जाते हैं तो इसी वजह से मैंने आपको बच्चे जने से मना कर दिया था मैंने कहा जब बड़े हो जाएंगे दो महीने तक तब आप ले लेना सेल ना हुए तो ठीक है तो देख सकते हैं इन काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रही है ये देख सकते हैं देसी मुर्गी मुर्गियाँ बीच में कड़कनाथ भी है अभी मुर्गी इनको अपने साथ दो महीने और रखेगी और जब तक मुर्गी अपने आप से बच्चे नहीं छोड़ती मैं कभी भी मुर्गी से बच्चे नहीं छुड़वाता आप देख सकते हैं क्वालिटी अभी आपको अपनी फर्स्ट दिखाता हूँ जो मतलब कि मेरी नई बच्ची थी अभी अंडे देने लगी थी छः महीने की बच्ची थी अभी वो कूड़े हो रही है वो इसके नीचे बैठी है आप देख सकते हो ये कूड़े होने लगी है ये भी मेरी फर्स्ट टाइम है और मेरी वन ऑफ द फेवरेट है नो नाग मेरे अब ये यहाँ पे कुड़ेक बैठी क्योंकि अभी सारे अंडे इसने अपने यहीं पे पूरे किया तो ये कुड़ेक भी यहीं पर बैठ रही है तो इनशाला इसके नीचे भी अंडे रखेंगे जब वो मुर्गियाँ बच्चों के से उठ जाएंगी तीन दो तीन दिन में तो इसके नीचे भी अंडे रखेंगे इनसे भी बच्चे नीचे आएंगे तो आपको मेरी ये मुर्गी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना अभी आपको अपने दूसरे जगह पर बड़े मुर्गे मुर्गियाँ ये खड़ा है मेरा ब्रिलडर अभी छः महीने का पट्टा है देख सकते है। आप क्या हाइट और लेंथ पकड़ी है स्प्रेड आंख में है और बाकी की मेरी वो मुर्गिया ये जो मुर्गियाँ खड़िया भी ये अंडों पे आ रही है ये दो मुर्गियां अंडों पे नहीं आई दो में से अंडे दे रही है ये सफेद की और ये जो सबसे साइड पे रेड कलर में मुर्गी है ये भी अंडे दे रही है ये दोनों अंडों पे है दूसरे अंडे पे नहीं है तो राइस अगर आपको मेरा मुर्गा क्लोज से भी देखना है तो मैं इस पर एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा जरूर बताइएगा तो अंडे का तो इसी वजह से मैं देसी प्रेफर करता हूँ अपील कर देसी मुर्गी जल्दी ग्रोथ करके अंडे भी जल्दी देने स्टार्ट कर जाती तो गाय जी दो मुर्गियों के या मुर्गी तीन दिन या चार दिन में बच्चे निकलेंगे तो जब बच्चे निकलेंगे तो मैं आप वीडियो बना के डाल दूंगा तो चैनल के साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब करना ना बोले वीडियो को लाइक करो और कॉमेंट करके जरूर बताना धन्यवाद